तो आज हम आए हुए हैं जंगल में ब्लॉग शूट करने के लिए। ओहो, कैमरा तो बंद है। तब तक स्क्रिप्ट पढ़ लिया जाए जब तक कैमरा चालू होता है। आहा, डायरेक्टर ने क्या कम्फर्ट दिया है, कम्फर्ट फील हो रहा है। तो कैमरा पर मत ध्यान दीजिए, कैमरा उल्टा पुल्टा दिखाता है। तो हम आ गए हैं जंगल से विराट कोहली के पास और शूट करेंगे अपना मिनी ब्लॉग समाप्त करते हैं यहाँ पर। और आप विराट कोहली के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर दो ना यार।